Okay, so we are discussing string instructions. Our last class mein we have discussed about loop instruction, types of loop instruction, repeat instructions, types of repeat instructions. It means, I mean, the categories of the control, that is the repeat if equal, repeat if not equal, loop if equal, loop if not equal. So all those things, okay, that we have covered in the previous lecture. Okay, so moving ahead, we will discuss some other string instructions and we will see two or three programs. Let us say two programs, two sample programs, and that is important as far as your exam is concerned and also for your fundamental knowledge of the programming, okay, related with these string instructions. So the next instruction is move SV or move SW. So this stands for move a string byte, and this stands for move a string word. Move a string byte or move a string word. So for execution of both this program, I hope you are getting the meaning of byte means 8-bit data and word means 16-bit data. So as the name suggests, these are the string instruction and we are talking about the string. So this byte or bits has to be present inside the memory. So we are talking about the transfer of one memory location content to another memory location content. As simple as that. So for this purpose, let me clear with you first that the default segment is data segment. First thing is the default segment is data segment, and this data segment is my source. And I can use the content to move from data segment to any other segment. Any other segment. Generally extra segment. Okay, so extra segment will be my destination. So source, this is your destination. Source will be data segment, destination will be extra segment. You know that the base address of data segment is stored inside the DS register, and the effective address in this case, since I am addressing it as a source, I will use the memory pointer as SI. There are various memory pointers. We have seen memory pointers in detail in lecture number 5, 6 or 7, I think. Dekh lena aap logon ko jaate. So data segment ko kaun address kar raha hai? Source index register. So source index register will hold the effective address and DS will hold the base address. Similarly, ES will hold the base address of extra segment, and DI means destination index. So that destination index will hold the address of the destination. ठीक है, effective address of the destination. तो suppose आपके पास इस तरीके से bytes available है और आप जो है चाह रहे हैं कि सपोज एक्स वाई जेड इस तरीके से आपके पास डेटा अवेलेबल है और आप ये चाहते हैं कि ये सोर्स का डेटा कहां पे चला जाए. सो हाउ विल यू डू दिस? दिस कैन बी पॉसिबल बाय यूजिंग मूव इंस्ट्रक्शन. दिस इज पॉसिबल बाय यूजिंग मूव इंस्ट्रक्शन एंड वी कैन सेंड द डेटा ऑफ वन लोकेशन टू अनदर लोकेशन बाय यूजिंग सिंपल मूव स्ट्रिंग बाइट इंस्ट्रक्शन. और वी कैन यूज If I want to send two data at a single time, okay, I mean two 8-bit data, so I can use move SW string word. So move string word is also possible. Move string byte is also possible. Both are possible by using these two instructions. You can send the data from one memory location to another memory location. One important thing to mention here, in data segment as well, I mean within the data segment, you can send the data from one location to another. This is not compulsory that you will always select data segment. You will always send data segment data to the extra segment. This is not compulsory. This is just an example. Okay.
And to hold and to explain the use of the memory pointers, I have taken extra segment and I have taken data segment. So data segment is the default source and extra segment can be a destination. Source always will be data segment. So data segment, source index register and destination index register for extra segment. Okay. Now, you can move a string byte and you can move a string word as well. ठीक है चलो अब जैसे कोई एक प्रोग्राम कर लेते हैं जिससे मुझे आपको ये बताने में आसानी हो कि किस तरीके से हम इस प्रोग्राम को किस तरीके से हम इस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करेंगे मेरे को मुझे एक प्रोग्राम में बोला जा रहा है कि आई हैव टू ट्रांसफर 100 बाइट्स ऑफ डेटा एक प्रोग्राम कर रहे हैं जिसमें हमको 100 बाइट्स ऑफ डेटा ट्रांसफर करना है 100 बाइट्स ऑफ डेटा ट्रांसफर करना है सोर्स लोकेशन मुझे दी हुई है सोर्स लोकेशन इज गिवन एज source location and destination location. Source location जो है वो मुझे दी गई है 95003H और जो destination location है that is given as 98259H Now, if you can see, this is a 5 digits of hex number. This is 5 digits of hex number. It means the physical address is given. And we know the addressing scheme in case of 8086. Physical address is divided into two different categories. In terms of logical address, how we represent the physical address? It is the combination of base address and the effective address. So I will take the base address, multiply by 10 and then I will add the effective address to get the physical address. So here physical address is given. What is given? Physical address is given and from this physical address we have to retrieve the logical address because we cannot directly address the 20 bit memory. We cannot directly address the 20 bit of address lines. We can only access the 16 bit of lines. We have already seen this. I will just explain how this program will run. ठीक है? क्या क्या करना पड़ेगा? So let us try to फिगर आउट कि किस तरीके से हम एक पहले जो चीजें हमारे पास गिवन है उसको देखेंगे और उसको फिर प्रोग्रेस ठीक है जैसे मैंने आपको बताया कि एक सेगमेंट हमको ले लेना है क्या डेटा सेगमेंट तो एक ले लिया मैंने डेटा सेगमेंट और दूसरा सेगमेंट ले लिया मैंने एक्स्ट्रा सेगमेंट सेकंड सेगमेंट आई हैव टेकन इज एक्स्ट्रा सेगमेंट सो डेटा सेगमेंट एंड एक्स्ट्रा सेगमेंट डेटा सेगमेंट अब देखिए डेटा सेगमेंट में स्टार्टिंग मेमोरी आपको देखने से समझ में आनी चाहिए क्या होगी 9500H सो 9500H ये मेरा हो गया बेस एड्रेस 9500H को 10 से मल्टीप्लाई करो 95000 आ जाएगा और उसमें क्या ऐड कर देंगे 00003 तो ये है मेरा पहला लोकेशन 00003 ये है मेरा इफेक्टिव एड्रेस बेस एड्रेस कोड होल्ड करके रखेगा बीएस इफेक्टिव एड्रेस कोड होल्ड करके रखेगा एस ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया बेस एड्रेस कोड होल्ड करेगा डेटा सेगमेंट और इफेक्टिव एड्रेस कोड होल्ड करेगा आपका जो इंडेक्स रजिस्टर है दैट इज सोर्स इंडेक्स रजिस्टर एसआई वैसे ही अब हम बात करते हैं एक्स्ट्रा सेगमेंट की तो एक्स्ट्रा सेगमेंट की जब आप बात करेंगे तो यहां पे आप देखिए 98259 तो मैं इसको 9800 लिख देता हूं एक तरफ मैं क्या ले लेता हूँ 9800 ले लेता हूँ या 9800 नहीं लेता है तो आप एक काम कीजिए 9825 ले लीजिए क्योंकि कभी कभी हमको बाइफर्गेशन करने में दिक्कत होती है तो हम जब जितना मैक्सिमम होता है यहाँ पर वैल्यू उतने को पूरा ले लें जो फोर डिजिट है ताकि बाइफर्गेशन करने में हमको कोई प्रॉब्लम ना हो तो मैं इसका जो बेस एड्रेस है एक्स्ट्रा सेगमेंट है उसका बेस एड्रेस लेके चल रहा हूँ 9825 तो यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा 9825 कौन होल्ड करेगा इसको एक्स्ट्रा सेगमेंट का ईएस रजिस्टर और इसका फिर इफेक्टिव एड्रेस हो जाएगा 00009 आई होप आप लोगों को समझ में आ गया है कि किस तरीके से मैंने ये एड्रेस निकाले ठीक है फिर से मैं बता देता हूँ 9500 को आप 10 से मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या हो जाएगा 95000 में जब आप 0003 ऐड करेंगे तो ये भी आएगा 95003 सिमिलरली आप लीजिए 9825 को 10 से मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या आएगा 98250 प्लस आप उसमें ऐड कर दीजिए 0009 मिल जाएगा आपको 98259 ठीक तो दिस इज हाउ वी हैव फॉर्म टू टेबल्स कितने बाइट का डेटा ट्रांसफर करना है बोल रहा है 100 बाइट का डेटा ट्रांसफर
इसका मतलब 100 इज माय काउंट, 100 बाय करेडा ट्रांसफर करना, इसलिए 100 मेरा क्या हो जाएगा, काउंट हो। अब ये जो काउंट की वैल्यू है, जो 100 बाइट्स, ये कहां पे, ये जो काउंट है उसको कहां पे लेके चलना है हमको, सीएक्स में, सीएक्स इज माय डिफॉल्ट काउंटर। नाउ दिस इज अ डेसिमल नंबर, ये कैसा नंबर है, 100 डेसिमल नंबर है। अब इसको हमको किसको रिप्रेजेंट करना है, हमको सिमिलैरिटी के लिए सिमिलैरिटी कहना चाहिए, एक फॉर्मेशन के लिए, एक फॉर्मेट फॉलो करने के लिए हम सबको सेम ग्राउंड पे लेंगे। तो ये जो डेसिमल है उसको मैं हेक्स में रिप्रेजेंट कर लेता हूं। सो इफ यू कन्वर्ट 100 इनटू हेक्स, इट विल कम आउट एज 64। तो 64h जो है, इट इज नथिंग बट 100 इन डेसिमल। तो 64h जो है वो हम कहां स्टोर कर देंगे, cx में स्टोर करेंगे, एंड दैट विल बी माय काउंटर। I will transfer the data and after transferring the data, I will decrement this counter. क्योंकि हमको 100 data ही transfer करना है, तो I will decrement the counter and then I will check whether the counter is zero or not. If the counter is zero, I will stop transferring the data. And if the counter is not zero, I will continue the transfer of the data. ठीक है? As simple as that. इस तरीके से हमको programming करना है. ठीक है? अब इसके instructions कैसे लिखने हैं, वो हमको समझना है. कि instructions कैसे लिखने हैं. ठीक? तो इंस्ट्रक्शंस लिखने के लिए मैं आपको बताता हूँ क्या क्या करना पड़ेगा। आप डेटा सेगमेंट हो, चाहे एक्स्ट्रा सेगमेंट हो, चाहे कोई भी सेगमेंट हो, सबके सारे सेगमेंट रजिस्टर्स के जो बेस एड्रेस है आप उसमें डेटा फीड कर सकते हो डायरेक्टली, बट इट इज एडवाइजेबल दैट फीड दोस डेटा यूजिंग द एक्यूमुलेटर। ठीक है? तो हम लोग जब भी डेटा ट्रांसफर करेंगे तो हम लोग एक्यूमुलेटर यूज करेंगे, लाइक व्हाट, लाइक दिस, मूव ax, I will write 9500h and then I will transfer move ds, ax. तो मैंने ax का जो डेटा है वो ds में ट्रांसफर कर दिया। जैसे ही ax का डेटा ds में गया, इसका मतलब डेटा सेगमेंट का जो बेस एड्रेस है वो क्या हो गया, सेट हो गया। डेटा सेगमेंट का बेस एड्रेस सेट हो गया। अब मुझे क्या करना है, इफेक्टिव एड्रेस को सेट करना है। इफेक्टिव एड्रेस कौन होल्ड करके रखेगा, si। SI में क्या नोट करना है मुझे, 003, तो move SI comma 0003H। तो डेटा सेगमेंट का ही जो इफेक्टिव एड्रेस है वो भी क्या हो गया, सेट हो गया। मतलब आई हैव सेलेक्टेड वन स्लॉट ऑफ मेमोरी इन द डेटा सेगमेंट, आई हैव सेलेक्टेड वन स्लॉट ऑफ मेमोरी इन द डेटा सेगमेंट एड्रेस्ड बाय 9500003 एंड इन कॉम्बिनेशन आई एम एड्रेसिंग 95003H। क्लियर? देन आई विल सेलेक्ट मूव AX, I will select this address 9825H. Then I will move ES, extra segment, AX, and then move DI, 0009H. ठीक है? So यहां से क्या हो गया, ES का base address select हो गया, and then we have selected the effective address. So, इतने काम करने से जो हमने ये जो स्टेप्स फॉलो किए, दैट इज फॉर इनिशियलाइजेशन ऑफ द मेमोरी। दिस इज मेमोरी इनिशियलाइजेशन, दिस इज मेमोरी इनिशियलाइजेशन। ठीक है? इतने से हमने सिर्फ मेमोरी को इनिशियलाइज किया। नाउ व्हाट इज द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग, I have to initialize the counter. Move CX, 64H. 64H जो है nothing but 100 in decimal. ठीक है? उसको हमने कहाँ move कर लिया, CX में move कर लिया। तो CX में जैसे ही आप move करते हो, आपका counter भी क्या हो गया, set हो गया। अब इतना होने के बाद जैसे ही ये सारी चीजें हो जाती हैं, अब हमको क्या करना है, डेटा ट्रांसफर करना है। तो कैसे करेंगे डेटा ट्रांसफर, क्या ट्रिक है इसके पीछे? तो इसके पीछे ये ट्रिक है, हमने डायरेक्शन फ्लैग के बारे में पढ़ा, हमने किसके बारे में पढ़ा, डायरेक्शन फ्लैग के बारे में। एनी डायरेक्शन फ्लैग, इफ डायरेक्शन फ्लैग वैल्यू इज जीरो, देन आई विल गो इन द इंक्रीमेंट मोड। मींस आई विल स्टार्ट फ्रॉम दिस लोकेशन एंड गोस टुवर्ड दिस लोकेशन। ये कब होता है, जब df की वैल्यू जीरो हो। और df की वैल्यू जीरो कैसे कर सकते हैं, जब हम इंस्ट्रक्शन लिखते हैं cid, मैंने आपको पिछली क्लास में बताया फ्लैग कंट्रोल इंस्ट्रक्शन। सो क्लियर डायरेक्शन फ्लैग करके आप df को क्या कर सकते हो, जीरो कर सकते हो। और हम इस मोड में जाएंगे, इंक्रीमेंट वाले मोड में जाएंगे, पहले लोकेशन से नेक्स्ट लोकेशन में जाएंगे। और अगर मुझे df की वैल्यू को वन करना है, df स्टैंड्स फॉर डायरेक्शन फ्लैग, यू आर कंट्रोलिंग द डायरेक्शन ऑफ द एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोग्राम। सो df इक्वल्स टू 1,
So DF equals to 1 वाला मोड कौन-कौन सा हो जाता है? डिक्रीमेंट वाला मोड, मतलब मैं लास्ट लोकेशन से स्टार्ट करूं और पहली लोकेशन की तरफ जाऊं। So ये कैसा मोड हो जाता है? डिक्रीमेंट वाला मोड, लास्ट लोकेशन फर्स्ट एंड देन यू विल स्लोली मूव टुवर्ड्स द अपवर्ड लोकेशंस। So this will be done by setting the direction flag, STD, set direction flag. So we can use CLD and STD. So here my aim is to transfer from first location data to next location data, first location to this, this and this. So I will go in the increment direction. Increment direction के लिए क्या लेना है मुझे? DF को zero करना है। तो DF को zero करने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे? Instruction CLD को use करना है। So I will simply write CLD. I will simply write CLD clear direction flag. So by clearing the direction flag, I am instructing the microprocessor that I want to take the first location first. ठीक है? So first location has been taken. First location has been taken, and then I will start transferring the data. So I will use move string byte. I will use move string byte by writing this instruction. By writing this instruction, the first data which is present over here that will be transferred to this location. That will be transferred to this location, and further so on. You need not to increment the location in 8085. जब 8085 की प्रोग्रामिंग तो आप लोगों ने पढ़ी नहीं है, इन केस ऑफ 8085, unless and until you increment the memory location from this to this, you cannot transfer the data. Okay? तो अगर मुझे इस लोकेशन से इस लोकेशन में जाना है डेटा ट्रांसफर करने के लिए, तो मुझे क्या करना पड़ता था? मुझे इंक्रीमेंट करना पड़ता था इंडिविजुअल मेमोरी लोकेशंस को, विच इन 8086 हैज बीन कंप्लीटली एलिमिनेटेड बाय यूजिंग दिस मूव एसबी इंस्ट्रक्शन. सो मूव एसबी इंस्ट्रक्शन विल ऑटोमेटिकली टेक द नेक्स्ट लोकेशन. Move SB instruction will automatically take the next location. Why? Because we have already cleared the direction flag. So our direction is set. I am transferring the data from this location. Then I will take this location. Then I will take this location. This direction has been already set that I will go in the increment mode. So by writing the clear direction flag and move SB in combination, I am automatically getting the next location and next data, and that data will be transferred to the next location. ठीक है, तो इस तरीके से ये जो है चीजें होती है जब हम किसकी बात करते हैं, मूव एसबी और क्लियर डायरेक्शन फ्लैग की बात करते हैं. नाउ आई हैव टू रिपीट दिस इंस्ट्रक्शन फॉर हाउ मेनी टाइम्स? आई हैव टू रिपीट दिस इंस्ट्रक्शन फॉर 100 टाइम्स. दिस 64H इज नथिंग बट काउंटर. दिस इज काउंटर फॉर 100 डेसिमल, क्योंकि मुझे प्रोग्राम में लिखा हुआ था कि 100 बाइट्स का डेटा ट्रांसफर करना है. ठीक है, तो मैं क्या करूंगा? मूव एस बी, बिकॉज आई हैव टू रिपीट दिस इंस्ट्रक्शन नंबर ऑफ टाइम्स. सो आई विल यूज आर ई पी. आई विल यूज आर ई पी, आर ई पी इन फ्रंट ऑफ मूव एस बी. सो आई हैव टू रिपीट दिस इंस्ट्रक्शन मूव एस बी आर ई पी फॉर हाउ मेनी टाइम्स? 100 टाइम्स. आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू इन द प्रीवियस क्लास, इन द प्रीवियस लेक्चर ऑन सैटरडे, दैट रिपीट हैज इटसेल्फ अ self loop where it checks the condition of counter first, whether the counter is zero or not, and on the basis of the decision of the counter it will move ahead. So what I am checking, I am checking the content of 100. So after first data it will become 99, and then it will become 98, and so on until zero. So until zero I have to repeat this instruction, and whenever that CX becomes zero, that will come out of the loop. Okay, whenever CX becomes zero, that will come out of the loop. Automatically, we do not need to do anything. Okay? This is the beauty of repeat instruction. This is the beauty of repeat instruction. Again, a very powerful instruction set of 8086. No such instruction is available in 8085 where you can directly control the loop. Okay? 8086 may possible. So, yahan se ho jata hai. Uske baad aap simply calculate for it. तो इस इतने लाइन की प्रोग्राम लिखने के बाद आप 100 बाइट्स का डेटा यहां से यहां ट्रांसफर कर लेते. ठीक है, अगर आप यही प्रोग्राम 8.5 में बनाने जाएंगे तो आपको बहुत लंबी लाइन की प्रोग्राम लिखने पड़ेंगे, क्योंकि हर बार आपको काउंटर इंक्रीमेंट करना पड़ेगा, एंड देन यू हैव टू चेक द काउंटर, देन यू विल डिक्रीमेंट द काउंटर, देन अगेन यू विल गो बैक एंड सी, एंड देन अगेन यू इंक्रीमेंट एंड सो. तो एक लूप भी चलाना पड़ेगा उसमें. इसमें हमको लूप चलाने की जरूरत नहीं पड़ी, इसमें रिपीट ही एक इटसेल्फ a kind of loop instruction is there inside it. So इस तरीके से हम ये डेटा ट्रांसफर कर लेते हैं. ठीक है, तो ये हो गया एक सिंपल सा प्रोग्राम. अगर मुझे कोई बोलता कि I have to use the move SW instruction, अगर मुझे string byte की जगह, suppose इस ये जो move SB लिखा है उसकी जगह मैं अगर move string byte, move string word लिखता हूँ,
अगर मैं यहाँ पे मूव स्ट्रिंग वर्ड लिखता, कहाँ पे चेंज होता है इस टोटल प्रोग्राम में? इस टोटल प्रोग्राम में सिर्फ एक ही जगह चेंज होता, वो है इस काउंट की वैल्यू। अभी काउंट की वैल्यू आपने कितनी रखी है? 64H, मतलब 100 डेसिमल के हिसाब से रखी है। आप इसको 50 रखेंगे क्योंकि एक बार में दो डेटा ट्रांसफर होगा, ठीक है? तो आप उसको 50 कर देंगे, आप इस काउंट की वैल्यू को क्या कर देंगे? 50 कर देंगे, 50 बना देंगे, 50 का इक्विवेलेंट जो भी आता होगा हेक्स नंबर वो आप देख लेना, तो 50 का डेसिमल नंबर इक्विवेलेंट जो हेक्स नंबर आता है वो लिख लोगे, और इस एस बी की जगह क्या लिख दोगे? SW। तो जो काम आपका 100 साइकिल्स में हो रहा है वो आपका 50 साइकिल्स में, ठीक है क्या? सो इस तरीके से यू कैन ट्रांसफर द डेटा फ्रॉम वन मेमोरी लोकेशन टू अनदर। ओके, सो आई विल मूव टू द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन, एंड दैट इंस्ट्रक्शन इज, दो इंस्ट्रक्शन हम लोग एक साथ समझते हैं ताकि आप लोगों को वो इजी लगे एक साथ समझने में, ठीक है? वो है LODSW, ठीक, या फिर LODSW, क्लियर? और दूसरा है STOSB, STOSW, LODSB, LODSW, STOSB, STOSW। इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है लोड स्ट्रिंग बाइट या फिर लोड स्ट्रिंग वर्ड, और सिमिलरली इसका फुल फॉर्म है स्टोर स्ट्रिंग बाइट या फिर, ठीक है? सो अगर मुझे लोड करना है और स्टोर करना है तो इस तरीके से इनके हेल्प से मैं लोड और स्टोर कर सकता हूं, दोनों इंस्ट्रक्शंस की हेल्प से, ठीक है? तो लोड करने के लिए, लोड करने का क्या मतलब है और स्टोर करने का क्या मतलब है? लोड करने का ये मतलब है व्हाटएवर जो भी फिजिकल एड्रेस मैटर, यहां मैं पीए लिखता हूं, पीए का मतलब फिजिकल एड्रेस है। फिजिकल एड्रेस इज द कॉम्बिनेशन ऑफ टू लॉजिकल एड्रेस बेस एंड इफेक्टिव एड्रेस। सो फिजिकल एड्रेस का जो भी डेटा है, जो भी इस मेमोरी लोकेशन का कंटेंट है, वो आके लोड हो जाएगा इसमें एक्यूमुलेटर, ठीक है? सो आई एम लोडिंग द कंटेंट इनटू द एक्यूमुलेटर फ्रॉम मेमोरी, आई एम लोडिंग द कंटेंट इनटू द एक्यूमुलेटर फ्रॉम मेमोरी, ठीक है? और इसका जस्ट अपोजिट, अगर आप अगर 8 बिट का डेटा है, अगर ये डेटा, ये डेटा जो है वो कितने बिट का है? अगर 8 बिट का है तो इफ इट इज अ 16 बिट एक्स वाई, तो दो रजिस्टर लगेंगे भाई आपको, एक लगेगा AL और एक लगेगा H, ठीक है? अगेन फिजिकल एड्रेस, ठीक है? तो ये 16 बिट का केस हो गया, ये 16 बिट का केस हो गया, तो 16 बिट के केस के लिए आपको पूरा क्या लेना पड़ेगा? AX लेना पड़ेगा, तो AX का रोल आ जाएगा उसमें। जब हम स्टोर करते हैं, स्टोर इज जस्ट द जस्ट ऑपोजिट प्रोसेस ऑफ लोड, तो इस समय हम क्या करेंगे? व्हाटएवर डेटा आई एम लोडिंग इन द एक्यूमुलेटर आई विल सेंड इट टू द मेमोरी, ठीक है? और इफ इट इज अ 8 बिट डेटा एंड इफ इट इज अ 16 बिट डेटा AH एंड AL एक्स वाई और यहां से हम सेंड कर रहे हैं, तो हम इस तरीके से डेटा जो है, ठीक है? सो दिस इज लोड एंड दिस इज स्टोर। So any data is present inside your memory and you want to get it in the accumulator, you will use load. And if you want to store the data of the accumulator into the any register, in any memory location, then you can use the word, you use the instruction store. ठीक है? तो इस तरीके से ये load और store जो command है वो work करता है, ठीक? अब चलो एक प्रोग्राम में आपको और बता दिए, प्रोग्राम में आपको बताऊंगा नहीं, ये प्रोग्राम जो है आप लोग देख लेना, ये जो मैंने आपको नोट्स जो प्रोवाइड किया है उसमें पेज नंबर 54 पे प्रोग्राम बना हुआ है, वो आप लोग कर लेना, ठीक है? ये कर लोगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है? हम लोग चलते हैं नेक्स्ट सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन में, क्योंकि इसको खत्म भी करना है मुझे, ये लोड SW, लोड SB। अच्छा, मुझे बाइट और वर्ड में डिफरेंस बताने की अब मेरे ख्याल से जरूरत नहीं है। बाइट में हम लोग क्या करते हैं? एक बाइट ट्रांसफर कर रहे हैं, और वर्ड में क्या कर रहे हैं? दो बाइट ट्रांसफर कर रहे हैं। तो ये जब करेंगे तब क्या होगा? स्टोर SW लिखना पड़ेगा, ये सिर्फ बाइट के लिए चलेगा। आई होप यू आर गेटिंग, है ना? क्योंकि जब 16 बिट का डेटा ट्रांसफर करना है तो आप SW लिखेंगे,
और जब 8 बिट का डेटा ट्रांसफर करना है तो आप क्या लिखेंगे, एस बी लिखेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है उन प्रॉब्लम्स को एड्रेस करेंगे। चलो अब लास्ट ये दो इंस्ट्रक्शंस हैं, टू इंस्ट्रक्शंस आर लेफ्ट इन दिस सीरीज, दैट इज स्कैन एस सी ए एस बी या फिर एस सी ए एस डब्ल्यू, सिमिलरली सी एम पी एस बी सी एम पी एस डब्ल्यू। ठीक है, इसका फुल फॉर्म है स्कैन स्ट्रिंग बाइट, स्कैन करना है या फिर स्कैन स्ट्रिंग वर्ड। अगर मुझे बाइट को स्कैन करना है तो आई विल यूज स्कैन स्ट्रिंग बाइट, और अगर वर्ड को स्कैन करना है तो आई विल यूज स्कैन स्ट्रिंग वर्ड। सिमिलरली यहां पे ये है कंपेयर कंपेयर स्ट्रिंग बाइट या कंपेयर स्ट्रिंग। ठीक है, सो स्कैन करना और कंपेयर करना, स्कैन करने का क्या डिफरेंस, क्या मीनिंग, व्हाट इज द स्कैनिंग। स्कैनिंग मींस सपोज यू वांट टू सर्च एनी डेटा इन गिवन सेट ऑफ डेटा, तो क्या करोगे आप उसको एक्यूमुलेटर में स्टोर करोगे, यू स्टोर दैट डेटा इनसाइड द एक्यूमुलेटर, यूज दिस कमांड एंड दैट डेटा विल बी सर्च्ड इन दैट पर्टिकुलर डेटा सेट। कैसे करेगा, वो कंपेयर करेगा सारे लोकेशन से, और जहां पे भी वो कंपैरिजन फुलफिल होगा, कंपैरिजन फुलफिल होगा, जैसे स्कैन कैसे करेंगे, सपोज 100 सेट ऑफ डेटा है, x को मुझे स्कैन करना है, तो x का जो वैल्यू है वो मैं स्टोर कर दूंगा किसमें, एक्यूमुलेटर में, एंड देन आई विल स्टार्ट स्कैनिंग इन द 100 बाइट्स ऑफ डेटा। तो स्कैनिंग करने के लिए क्या करेगा, वो डेटा को कंपेयर कराएगा किससे, हर एक इंडिविजुअल लोकेशन की जो डेटा है प्रेजेंट से, जहां पे भी वो डेटा मिलेगा उन दोनों का कंपैरिजन मीट होगा, वहां पे आपका आंसर क्या आ जाएगा, जीरो, क्योंकि x इक्वल्स टू x, सो बोथ विल नलीफाई ईच अदर and your answer will be zero, and if the answer comes zero, it means zero flag will be set, and when zero flag is set, then you will come to know that you have searched or scanned that particular byte. Similar is the case of scan word, jab aap 16 bit ka karenge to scan word hoga, 8 bit ka karenge to kya hoga, scan byte hoga. Theek hai, aur jab aap compare karne ki baat karte hai na, to jab aap compare karne ki baat karte hain to usme hum source location ke content ko destination location ke content se compare karte hain. अगेन कंपैरिजन इज नथिंग बट सिंपली सबट्रैक्शन, तब तो आप कंपेयर करोगे ना, तो कंपैरिजन में जो है आपका डेटा या तो इक्वल आएगा या तो डेटा क्या होगा, अनइक्वल आएगा। ठीक है, तो कंपैरिजन में आप सेट ऑफ बाइट्स को सेट ऑफ डेटा को कंपेयर कर सकते हैं दो लोकेशंस के बीच में। स्कैनिंग में जिस बाइट को मैं स्कैन करना है उसको मुझे एक्यूमुलेटर में रखना पड़ेगा और फिर थ्रू आउट डेटा मुझे उसको क्या करना पड़ेगा, स्कैन करना पड़ेगा। ठीक है, यही दोनों में डिफरेंस है। ठीक, तो स्कैनिंग में मैं डेटा को सेव करता हूँ AL में, जो भी मेरा डेटा है उसको मैं सेव करता हूँ AL में, एंड देन आई विल स्टार्ट स्कैनिंग दिस डेटा जो है इन द मेमोरी लोकेशन। क्लियर, जहां पे मुझे डेटा मिलता है तो जीरो फ्लैग की वैल्यू क्या हो जाती है, 1 हो जाती है, तो जीरो फ्लैग की वैल्यू 1 हो जाती है, मैंने आपको बता दिया। ठीक है, और वैसे कंपेयर एस डब्ल्यू करेंगे, कंपेयर एस डब्ल्यू करेंगे या कंपेयर एस बी करेंगे तो आपकी सोर्स मेमोरी होगी, एक सोर्स मेमोरी होगी और एक क्या होगी, डेस्टिनेशन मेमोरी होगी, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको मूव करके बताया था, सिमिलरली। और आप इन दोनों के बीच में कंपैरिजन परफॉर्म करेंगे, ये इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें कोई एक ही डेटा है जिसको आपको ढूंढना है सेट ऑफ डेटा, और इसमें डायरेक्टली सोर्स का जो डेटा है उसको कंपेयर करना है किससे, डेस्टिनेशन के डेटा से। ये दोनों में डिफरेंस है। ठीक है, और दोनों का जो अंदर का जो ऑपरेशन है, इंटरनल ऑपरेशन इज सिमिलर, हियर आल्सो यू विल कंपेयर द डेटा, हियर आल्सो यू विल कंपेयर द डेटा, इन कंपैरिजन पर सबट्रैक्शन, यहां पे भी जीरो फ्लैग क्या होगा, 1 होगा, अगर आपका कंपैरिजन जो है वो अगर इक्वल है दोनों का, और अगर अनइक्वल है तो क्या हो जाएगा, ठीक है, तो जीरो फ्लैग का रोल है यहां पे भी। ठीक है, एक प्रोग्राम है इसमें, है ना, अब वो प्रोग्राम जो है मैं आपको बता देता हूं क्या प्रोग्राम है, इंटरेस्टिंग प्रोग्राम है, एक बार एग्जाम में आया भी था। ठीक है, ये प्रोग्राम करते हैं और फिर खत्म करते हैं। ठीक है, क्या प्रोग्राम है, कि आपको क्या करना है, एक आपके पास डेटा है, प्रोग्राम है ब्लॉक ऑफ 5 डेटा बाइट्स, ब्लॉक ऑफ 5 डेटा बाइट्स, ये ब्लॉक दिया हुआ है आपको 5 डेटा बाइट्स का। ठीक है,
कहां पे प्रेजेंट है बोल रहा है, मेमोरी लोकेशन दिया हुआ है, मेमोरी लोकेशन 7500H, 75000 75000 ठीक है। अब हमको करना है स्कैन, स्कैन डी बाइट 7C, ये 7C एक डेटा, 7C इज अ डेटा व्हिच इज गिवन टू मी, आई हैव टू स्कैन दिस डेटा 7CH, एच मतलब हेक्स नंबर है, 7CH को ये 5 डेटा बाइट्स में मुझे सर्च करना है, स्कैन करना है, जो कहां पे स्टोर्ड है 75000H में स्टोर्ड है। अगेन 5 डिजिट मतलब फिजिकल एड्रेस दिया हुआ है मुझे, मुझे उसको दो पार्ट में ब्रेक करना पड़ेगा, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं। नाउ कंडीशन इज गिवन पार्ट ए, इफ 7C इज प्रेजेंट, इफ 7C इज प्रेजेंट देन सेट कैरी फ्लैग, देन सेट कैरी फ्लैग। अगर 7C प्रेजेंट है उन 5 डेटा में तो मुझे कैरी फ्लैग को सेट करना है, ठीक है। और दूसरा, इफ 7C इज एब्सेंट देन रीसेट कैरी फ्लैग, देन रीसेट कैरी फ्लैग। अब मुझे बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी सेट और रीसेट क्या होता है। सेट का मतलब कैरी फ्लैग को 1 करना और रीसेट का मतलब कैरी फ्लैग को 0 करना। एक चीज और भी है, जिस लोकेशन में ये मिलेगा उसके इफेक्टिव एड्रेस को स्टोर करना, इफेक्टिव एड्रेस टू बी स्टोर्ड, जिस भी लोकेशन में आपको वो मिलेगा। क्योंकि क्या है पहली कंडीशन, इफ 7C इज प्रेजेंट आई हैव टू सेट द कैरी फ्लैग एंड आई हैव टू स्टोर दैट इफेक्टिव एड्रेस, जहां पे भी मुझे वो डेटा मिला उस इफेक्टिव एड्रेस को स्टोर कर लेना, ठीक है, कि मुझे यहां पे मिला मुझे डेटा। और अगर नहीं है डेटा, एब्सेंट है, तो मुझे क्या कर देना है, कैरी फ्लैग को रीसेट कर देना है, कैरी फ्लैग को मुझे रीसेट कर देना है। तो ये कंडीशंस है, ये प्रोग्राम में दी हुई है, 8 मार्क्स का क्वेश्चन है, 7 मार्क्स का क्वेश्चन है, और आपको प्रोग्राम करना है। क्या करेंगे सबसे पहले मेमोरी इनिशियलाइज करेंगे। चलो मेमोरी इनिशियलाइज करने को लिखूंगा मैं मूव ax, 7500h, 75000 को दो पार्ट में ब्रेक कर दो, 7500 और 0000h, और इसको मूव कर रहा हूं मैं ऑब्वियसली डेटा सेगमेंट में, ठीक। फिर मैं लिख रहा हूं मूव सीधे si,0000h, तो यहां से मैंने मेमोरी लोकेशन इनिशियलाइज कर लिया 75000h, ठीक है। अब मुझे 5 डेटा बाइट में सर्च करना है, कितने डेटा बाइट में सर्च करना है, 5 डेटा बाइट में, तो मूव cx,0005h, ये हो गया मेरा काउंटर। और स्कैन इंस्ट्रक्शन किसके ऊपर एप्लीकेबल है, एक्यूमुलेटर के ऊपर एप्लीकेबल है। एक्यूमुलेटर में क्या स्टोर करना है मुझे, 7C, क्योंकि 7C को तो मुझे सर्च करना है। सो आई विल डू मूव al,7ch, 7ch विल बी स्टोर्ड इन द al रजिस्टर। al रजिस्टर में क्या चला गया, 7c चला गया, ठीक। अगेन मुझे इंक्रीमेंट वाले मोड में जाना है, मतलब पहली लोकेशन से सर्च करना स्टार्ट करना है और पांचवी लोकेशन तक जाना है। तो आई विल क्लियर द डायरेक्शन फ्लैग, आई विल क्लियर द डायरेक्शन फ्लैग, पिछली बार जैसे किया था, ठीक है। अब उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, अब स्कैन करना स्टार्ट करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे scasd स्कैन स्ट्रिंग बाइट, और कब तक स्कैन करेंगे, रिपीट करना है। इस इंस्ट्रक्शन को कब तक रिपीट करना है, जब तक इक्वल ना हो जाए डेटा, रिपीट इफ नॉट इक्वल। कौन सी कंडीशन लगाऊंगा मैं यहाँ पे, ठीक से लिखूंगा उसको, लिखूंगा मैं रिपीट इफ नॉट इक्वल। तब तक रिपीट करो जब तक डेटा इक्वल ना हो, तब तक रिपीट करो जब तक डेटा क्या ना हो, इक्वल ना हो। सो रिपीट इफ नॉट इक्वल, स्कैन करना है, स्कैन करते जाना है, और तब तक स्कैन करना है जब तक रिपीट जो है, तब तक करना है जब तक डेटा आपको इक्वल ना मिले, मतलब जब तक 7C ना मिले तब तक आपको करना है, ठीक है। होगा क्या इस प्रोग्राम में, इस प्रोग्राम में ये होगा कि इस प्रोग्राम में क्या होने वाला है, इस प्रोग्राम में ये होने वाला कि ये 7C जो है वो आपके एक्यूमुलेटर में प्रेजेंट है, ये कुछ 5 डेटा बाइट्स है, 1 2 3 4 5, जो कहां से स्टार्ट हो रही है, 7500000x, ये हमने कर लिया। अब इस 7C को मैं कंपेयर करूं सारे डेटा बाइट्स, इससे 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 इससे, एंड आई विल सी
whether data is equal or not. अगर 7C इसके equal आ गया, अगर 7C इसके equal आ गया, अगर इसके equal आ गया, इसके equal आ गया, इसके equal आ गया, कहाँ पे equal आए? जब तक equal ना आए, तब तक मुझे इस instruction को repeat करना है. और जैसे ही equal आएगा, मुझे उस loop से क्या आ जाना है? बाहर आ जाना है. मुझे उस loop से क्या आ जाना है? बाहर आ जाना है. अच्छा, अगर मुझे वो data मिल गया, if data is present, तब मुझे क्या करना है? तब मुझे क्या करना है? कैरी फ्लैग को सेट करना है. तब मुझे कैरी फ्लैग को सेट करना है. ठीक है, तो चलो अब इसमें दो कंडीशंस है ना, अभी दोनों कंडीशन को समझना है. ठीक, तो क्या क्या करेंगे हम? मैं अब दो अलग अलग जगह पे लिख रहा हूं इन चीजों को. ठीक है, मैं लिखूंगा सेट कैरी फ्लैग, मैं लिखूंगा सेट कैरी फ्लैग, सेट कैरी फ्लैग. और कैरी फ्लैग को सेट करना है कौन सी कंडीशन में? जब मुझे डेटा मिल जाए. कैसे मिलेगा वो मैं थोड़ी देर में बता रहा हूँ. सेट कैरी फ्लैग, और मुझे क्या करना है इसके अलावा? इसके अलावा मुझे उसके इफेक्टिव एड्रेस को स्टोर करना है जिस एड्रेस में था. अब आप ये ध्यान दो, जब भी हम कोई प्रोग्रामिंग करते हैं तो माइक्रोप्रोसेसर हमेशा नेक्स्ट मेमोरी को इंडिकेट करता है. मैंने आपको बताया है क्लासेस में पहले भी कि जब भी हम माइक्रोप्रोसेसर की प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, हमेशा नेक्स्ट वाले मेमोरी पॉइंटर में चले जाते हैं. कर्सर हमेशा आगे जाता है और आगे जाके आपको नए लोकेशन को इंडिकेट करता है. वैसे ही मेमोरी पॉइंटर भी, मेमोरी पॉइंटर आगे जाता है. तो क्या करना पड़ेगा आपको? आपको डिक्रीमेंट करना पड़ेगा. इसको करना पड़ेगा, जो भी सोर्स इंडेक्स रजिस्टर है जहां पे आपने इफेक्टिव एड्रेस क्या किया, स्टोर किया, उसको डिक्रीमेंट करना पड़ेगा क्योंकि वो अगले लोकेशन में चला गया था. ये कब कर रहे हैं हम? जब मुझे डेटा मिल गया है. डेटा मिल गया तो सेट किया कैरी फ्लैग को, क्योंकि नेक्स्ट लोकेशन में चले गए हैं. प्रीवियस लोकेशन में मिला मुझे डेटा, मैं वापस आया, और वापस आने के बाद मैंने उसको क्या किया? डिक्रीमेंट किया. डिक्रीमेंट करने के बाद मैंने पुश कर दिया. PUSH, पुश का मतलब You are pushing the content into the stack memory. जो भी effective address आया उसको stack memory में save करती है. तो effective address कहाँ जाके save हो गया? Stack memory में जाके save हो गया. और यहाँ पे मेरा program halt हो गया. यहाँ पे मेरा program क्या हो गया? Halt हो गया. ये सारी condition तब equal होंगी, तब applicable होंगी जब मुझे data मिलेगा. और अगर मुझे data नहीं मिलेगा तो मुझे क्या करना है? Simply करना है clear carry flag. और उसके बाद halt. समझ में आ रही है आपको बात? इसके बाद या तो ये होगा या तो ये होगा. इसके बाद या तो ये होगा या तो ये होगा. या तो मुझे डेटा मिलेगा या तो मुझे डेटा नहीं मिलेगा. कैसे पता चलेगा मुझे डेटा मिला या नहीं मिला? हम किसको चेक करेंगे? जीरो फ्लैग को. हम किसको चेक करेंगे? जीरो फ्लैग को. और जीरो फ्लैग को जब हम चेक करेंगे तब हमको पता चलेगा कि डेटा मिला या नहीं मिला. अब जीरो फ्लैग की वैल्यू अगर 1 है, इसका मतलब डेटा मिल गया है. और अगर जीरो फ्लैग की वैल्यू 0 है, क्योंकि डेटा मिल गया, मुझे डिक्रीमेंट करना है और मुझे स्टोर करना है उस एड्रेस को. तो मुझे जंप करना है. एक्चुअली क्या करना है? एक्चुअली जंप करना. मैं लिखूंगा जंप जीरो. ये मैं एक्सप्लेन करूंगा नेक्स्ट क्लास में. ब्रांचिंग इंस्ट्रक्शंस हमने पढ़ा नहीं है, फिर भी अभी मैं बता देता हूं. J stands for jump, Z means zero flag. तो jump if zero, अगर रिजल्ट की वैल्यू जीरो हो जाए तो जंप कर दो. रिजल्ट कब जीरो होगा? जब आपको डेटा मिल जाए. तो जंप इफ जीरो डाउन. जंप इफ जीरो डाउन कर दिया मैंने. और जंप इफ जीरो डाउन करके मैं इसके यहां पर डाउन. और अगर जंप इफ जीरो नहीं है, ये इंस्ट्रक्शन कैसा है? कंडीशनल इंस्ट्रक्शन है. जब जीरो होगा तभी जंप करेगा. जब जीरो होगा तभी जंप करेगा और ये सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगा. और अगर ऐसा नहीं है तो क्या हो जाएगा? कैरी फ्लैग क्लियर हो जाएगा. यहां पे भी हॉल्ट है. डिपेंड करेगा data, you are getting the data or not. If you are getting the data, you will move to the this part of the program. And if you are not getting the data, you will execute this part of the program. ठीक है? So, इस तरीके से हम program के flow को control करते हैं. इसलिए इसको branching instruction भी बोलते हैं. हम लोग पढ़ेंगे next class में what is branching instruction. Next topic, next class का वही topic का discussion. ठीक है? So, this is about the program. तो हम किस तरीके से programming कर सकते हैं? उसका मैंने आपको एक दो example दिए. इसकी help से आप जो है programming को अच्छे से समझ सकते हैं और इस तरीके के प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर सकते हैं. दिस इज ऑल अबाउट टुडेस लेक्चर. नेक्स्ट लेक्चर वी विल टॉक अबाउट द ब्रांचिंग इंस्ट्रक्शन, हाउ वी कैन कंट्रोल द फ्लो ऑफ द प्रोग्राम, जैसे मैंने अभी आपको यहां पे थोड़ी देर पहले बताया. और इसके हेल्प से हम जो है आगे
और सीखेंगे कि कैसे जंप इंस्ट्रक्शन को और कैसे क्या कौन सी कंडीशनल जंपिंग होती है, इसमें कॉलिंग भी होता है, कॉल एंड रिटर्न, ठीक है। तो उस तरीके से आप ऐसा कर सकते हो। हाँ सर, ठीक है, थैंक यू। तो इस तरीके से आप जो है प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जब जैसे आप लोग सी करते हैं ना, सी में जब कोई फंक्शन कॉल करते हैं, वैसे प्रोसेसर में भी यू कैन कॉल एंड यू कैन गेट रिटर्न, ठीक है। तो उस तरीके की भी कुछ इंस्ट्रक्शन हम लोग नेक्स्ट क्लास में समझेंगे, ठीक है। सो दिस इज ऑल फॉर टुडेज लेक्चर, थैंक यू फॉर लिसनिंग एंड वॉचिंग। Thank you.